व्यापारी और गधा। एक छोटे से गांव में रहने वाला नमक का व्यापारी दूर के बड़े मार्केट में नमक बेचता था। हर हफ्ते गधे के पीठ पर नमक की थैलियां रख के गधे के साथ चलकर बड़े मार्केट जाता था। सुबह गधे के पीठ पर नमक की थैलियां रखकर व्यापारी गधे के साथ मार्केट जाने निकला। रास्ते में एक झरना लगा। अचानक चलते समय गधे का पाँव फिसल गया और गधा झरने में गिर गया। पानी से नमक पिघल गया। सब थैलियाँ हल्की हो गई। व्यापारी ने और ज़्यादा थैलियाँ गधे के पीठ पर रखी। जैसे ही वो चलते चलते झरने पहुँचे, गधा फिर से पानी में गिर गया, लेकिन इस बार गधा जानबूझकर गिर गया। नमक पानी में पिघल गया, थैलियाँ हल्की हो गई। अब व्यापारी गधे की चालाकी समझ गया था। व्यापारी ने गधे को सबक सिखाने का निर्णय लिया। इस बार व्यापारी ने थैलियों में स्पंज भर दिया। तीसरी बार जब व्यापारी और गधा झरने के पास गए, तब गधा फिर से पानी में गिर गया, लेकिन अब थैलियाँ स्पंज में भरे पानी से जड़ हो गई थी। गधे का बोझ बढ़ गया। व्यापारी ने गधे को सबक सिखाया। व्यापारी ने गधे को कहा, अरे गधे, तुम्हारी चालाकी मुझे समझी थी। तुम्हें समझना चाहिए था कि बार बार वही चालाकी करना ठीक नहीं।